सभी को नमस्कार। मेरा नाम लोरी है। मेरा नाम आरोही है। मेरा नाम शौम्य है। मेरा नाम आराध्य है। हम कक्षा 6वीं ब के छात्र हैं और हमारे स्कूल का नाम पीएमसी केंद्रीय विद्यालय गवांगो छिंदवाड़ा है। आज हम आपके समक्ष एक जल रक्षक ट्रक लेके प्रस्तुत है। यह ट्रक एक ऐसा ट्रक है जो अपने अंदर इधर उधर एकत्रित हुए जल को अपने अंदर लाता है और इसे प्यूरिफाई करके लोगों तक पहुंचाता है। हर साल बरसात के मौसम में जब सड़कों में और गड्ढों में पानी भरा जाता है तो उसकी वजह से सड़कें भी खराब होती हैं और तो और लोगों का एक्सीडेंट होने की संभावना भी बढ़ जाती है। तो इसी सब चीज़ों को हमने सोचकर ये जल रक्षक ट्रक बनाया है। ये सिर्फ पानी को एकत्रित कर अपने पास नहीं रखता, उसको पीने के योग्य भी बनाता है। हमारे ट्रक में एक पावरफुल सक्शन पंप लगाया गया है जो आसपास जमा हुए पानी को खींच लेता है। उसके बाद यह पानी 3 चरणों से गुजरता है। पहला फिल्ट्रेशन यूनिट मिट्टी और कचरे और बड़े और दूसरा कार्बन एंड यूवी प्रोनेशन यूनिट जिससे जिससे बैक्टीरिया और हानिकारक तत्व खत्म हो जाते हैं। तीसरा आरओ यूनिट जिससे जल स्वच्छ और पीने लायक बन जाता है। धन्यवाद। अब हम आपको उसका इस्तेमाल करना दिखाएंगे। धन्यवाद।